एक आदमी गहरी नींद में सो रहा था। उसके खर्राटों की आवाज इतनी तेज थी कि पास में खड़े दो लोग परेशान हो गए। पहला आदमी बोला, भाई ये तो बहुत ज्यादा शोर कर रहा है। तभी एक आदमी धीरे से उसके पास गया और उसके मुंह में थोड़ा सा पानी डाल दिया, लेकिन फिर भी आवाज बंद नहीं हुई। अब दूसरा आदमी बोला, अब तो पूरा गिलास ही डालना पड़ेगा, और उसने पूरा पानी उसके मुंह पर डाल दिया। आदमी घबराकर जाग जाता है और गुस्से में पूछता है, कौन है बे, पानी कौन डाला मेरे मुंह पे?